हेलो दोस्त, गुड मॉर्निंग। कैसे हो? देखो आज का अनबॉक्सिंग वीडियो, कार का अनबॉक्सिंग हुआ। देख लीजिए कितना सुंदर सुंदर, कितना अच्छी अच्छी कार है। देखो अनबॉक्सिंग हुआ, वहाँ पे स्टाफल हुआ है। दोस्तों देखो स्टाफल को निकाल दिया। अच्छा देखो कैसे निकल हो इसके, देखो और ऐसे को वन स्टाफल। देन देखो यह खूबसूरत इसे 4 व्हीलर का कार है। देखो जो भी सब्सक्राइब नहीं करते सब्सक्राइब कर दो, बेल बटन को दबा दो तो ऑल नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाओगे। दोस्तों सब्सक्राइब कर दो, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो। तो देखो यहाँ पे तो और एक स्टाफल है, इसको निकालो तो फिर से निकाल दो तो देखो। वाह कितना सुंदर, वाह देखो ब्लू, वाह ये टूट गया है। देखो यहाँ पे चिपकी दो इसे। ओ हो गया ग्रीन कलर का 4 व्हीलर। हाँ 4 व्हीलर वाला। वो देखो कितना सुंदर है ग्रीन कलर का। वाह हो गया। वाह नो नहीं निकल गया तो अच्छे से बोल गया। हो गया हो गया देखो लगा लिया। और ये भी ब्लू कलर का जीप, यह भी खुल गया और इसको भी चिपका दिया। ओ इसको भी चिपका दिया। ओ हो गया दोस्तों, हो गया। तो यहाँ को गैरेज करने लेके थोड़ी सी नहीं, हम खुद मैंने मैकेनिक कर दी हूँ। देखो दिस इज ब्लू कलर जीप। ओ फ्रेंड्स दोस्त देखो ये येलो कलर, ये भी खुल गई तो उसको भी चिपके दिया। वो हो गया येलो कलर का जीप। और ये भी येलो कलर का जीप और एक खुल गई, उसको भी चिपके दियो। देखो दोस्त कैसे है दोस्त, प्लीज़ सब्सक्राइब नहीं कर तो सब्सक्राइब कर दो तो अच्छा वीडियो आपके पास पहुंच जाएगी। तो प्लीज़ दोस्तों देखो और एक पिंक कलर का, वो ब्लू कलर का। अच्छा दोस्त देखो कितना खूबसूरत है। वाओ 1 2 3 4 देखो दोस्त कैसे अच्छा लग रही है। खूब कैसे प्यारी कलर है। ओ प्यारी कलर, कितनी सुंदर कलर है। ग्रीन, येलो, पर्पल, पिंक। देखो येलो, ये ग्रीन, ये वाला ब्लू, ये वाला येलो। देखो ऐसे रखो तो ये रेस कर रही है। तो ऐसे देखो कि खूब ऐसे कर रखो को, यहाँ से इसके पास रखो, इसको पास रखो, इसके पास रखो। देखो दोस्तों देखो कितने सुंदर है। वो देखो दोस्तों, देखो दोस्तों। वो देखो वो दोस्त कितना सुंदर खूबसूरत है। वाह 2 पीस का एक पैकेट में 6 पीस है। देखो खूबसूरत है, वो प्यारी लग रही है ना, वो खूब अच्छा लग रही है। वाह कितनी सुंदर है। वाह